पान में बहुत सारी अच्छी औषधियाँ हैं जिससे हमारी बॉडी को हमेशा से एक अच्छी मेडिसिन नेचुरल हर्ब की तरीके मिली है। पान में रहे हुए एंटीऑक्सीडेंट और एंटी माइक्रोबल औषधियों से हम हमारी खांसी और उससे होते हुए इन्फेक्शन और कफ दोनों को दूर कर सकते हैं। क्या आपको पता है अगर हम एक पान एवरीडे खाते हैं तो हमारी खांसी और उससे होता हुआ कफ हम दोनों दूर कर सकते हैं। ये पुष्टि अमेरिका की एक ऑर्गेनाइजेशन ने की है। और आप एवरी मॉर्निंग उठ के एक पान के पत्ते को सिर्फ ऐसे ही चबाते हो तो आपको खांसी से भी छुटकारा मिलेगा और उससे होते हुए जो कफ होता है, इन्फेक्शन होता है, वो भी आपको कभी नहीं होगा। तो प्लीज़ पान खाते रहिए। थैंक यू।